subscribe the channel and press the bell icon for upcoming videos. Hello friends, welcome to my channel Pharmacology Concepts by Rajesh Chaudhary, and in this video I will discuss about the basic pharmacology of the expectorant that is a part of drug used in the cough. तो बेसिकली आपके जो एक्सपेक्टोरेंट हैं वो एंटी कफ ड्रग हैं, कफ में हम यूज़ कर सकते हैं, कफ को रिमूव करने के लिए यूज़ करते हैं। तो बात करें इस टॉपिक की, तो टॉपिक आपके बी फार्मेसी 6 सेमेस्टर फार्माकोलॉजी 3 का यूनिट नंबर 1 का पार्ट है, चैप्टर नंबर 3 है। तो पिछले वीडियोस में हमने ऑलरेडी बात कर चुके हैं, अस्थमा को कंप्लीट कर चुके हैं, सीओपीडी कंप्लीट कर चुके हैं, और जो बात करें हम लोग कफ को लेकर, कफ में जो बेसिक ड्रग यूज़ होते हैं उनके बारे में हम लोग ओवरव्यू देख चुके हैं। सो इफ यू वांट टू वॉच माय प्रीवियस वीडियोस रिगार्डिंग द फार्माकोलॉजी और मेडिसिनल केमिस्ट्री फॉर द हम 6 सेमेस्टर, यू कैन चेक डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो और बाय यूजिंग दिस लिंक। इसके अलावा आपको नोट्स चाहिए तो मैं अपने नोट्स अपने वेबसाइट www.pharmacyconcepts.in पे अपलोड करता हूँ, वहाँ से आप नोट्स वगैरह कलेक्ट कर सकते हैं। सो लेट स्टार्ट द टॉपिक। सो ड्रग यूज्ड इन द कफ, उस कैटेगरी में बेसिकली 2 ड्रग मेजरली इंपॉर्टेंट हैं जो शॉर्ट क्वेश्चन से आ सकते हैं या इनसे ऑब्जेक्टिव बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं। फर्स्ट है आपका एक्सपेक्टोरेंट, सेकंड है आपका एंटी टसिव ड्रग, और ये दोनों ही आपके मेनली सिलेबस में है। तो आज हम बात करेंगे एक्सपेक्टोरेंट के बारे में। तो एक्सपेक्टोरेंट्स 2 टाइप के होते हैं, एक है आपका म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स, एक है आपका म्यूकोलाइटिक ड्रग्स। बात करें म्यूकोकाइनेटिक ड्रग्स की, मीन्स ऐसे ड्रग्स जो कि म्यूकस के मूवमेंट को, सिक्रीशन को इन्हेंस करते हैं, उनकी जो विस्कोसिटी है, विसिनेस है, ठीक है, उसको कम करते हैं ताकि वो इजीली रिमूवल हो सके। अगर म्यूकस टफ हुआ, रिजिड हुआ या बल्की हुआ, ठीक है, तो वो उसका निकलना आसान नहीं है। अगर म्यूकस आपका इजीली लिक्विफाई हुआ, लिक्विड नेचर का हुआ, बहुत ही इजीली बह रहा है, तो वो इजीली बाहर भी आ सकता है, इसलिए हम इन ड्रग का यूज़ कर सकते हैं। तो बात करें हम लोग एक्सपेक्टोरेंट्स में, तो फर्स्ट है आपका म्यूकोकाइनेटिक्स, मीन्स दिस ड्रग्स बेसिकली इनहेंस द ब्रोंकियल सिक्रेशन एंड डिक्रीज द म्यूकस विस्कोसिटी। ये आपके म्यूकस के सिक्रेशन को इन्हेंस करते हैं, जिसकी वजह से जो विस्कोसिटी है, म्यूकस की बल्जीनेस है, आपकी बल्कीनेस है, वो कम हो जाती है, एंड फैसिलिटेटिंग द रिमूवल ऑफ द कफ, और उस वजह से इसका जो कफ का रिमूवल है वो बढ़ जाता है। इसमें ड्रग की बात करें, इसमें आते हैं आपके पोटेशियम सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम आयोडाइड, गोनेफेंसिन, ट्रोलुबाल्सम, वासाका, अमोनियम साल्ट, ये सब हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। फ्रिक्वेंटली बात करें आज की डेट पे, तो हम लोग बेसिकली सोडियम पोटेशियम सिट्रेट वगैरह या फिर गोनेफेंसिन ड्रग ही हम यूज़ कर सकते हैं, करते हैं। तो बात करें पहला ड्रग की है सोडियम पोटेशियम सिट्रेट। तो ये जो ड्रग है, दे इंक्रीज द ब्रोंकियल सिक्रेशन बाय द साल्ट एक्शन। ये अपने साल्ट की प्रॉपर्टी की वजह से ब्रोंकियल के सिक्रेशन को इन्हेंस करता है। नेक्स्ट ड्रग है पोटेशियम आयोडाइड। सो इट सीक्रेटेड बाय द ब्रोंकियल ग्लैंड्स एंड कैन इरिटेट द ब्रोंकियल एयरवे म्यूकोसा। ये आपके ब्रोंकियल ग्लैंड से सीक्रेट होते हैं, जिससे ब्रोंकियल जो ग्लैंड्स का जो एरिया है, एयरवे है, ब्रोंकियल है, वो इरिटेट होता है, और उस इरिटेशन की वजह से वहाँ के जो म्यूकस मेम्ब्रेन है वो स्टिमुलेट होकर म्यूकस को सिक्रेशन इन्हेंस करते हैं, ठीक है। बट क्योंकि ये पोटेशियम आयोडाइड है, और आयोडाइड कहीं ना कहीं आपके थायराइड ग्लैंड्स में भी उनका इंपॉर्टेंट रोल है, इसलिए द लॉन्ग टर्म यूज ऑफ दिस पोटेशियम आयोडाइड में अफेक्ट द थायराइड फंक्शंस एंड कैन प्रोड्यूस द आयोडिज्म, सो नॉट इन यूज्ड। तो इसलिए क्योंकि ये आपके लॉन्ग टर्म पे आयोडिज्म यूज़ कर सकता है, इसलिए हम इसको यूज़ आज डेट पे नहीं करते हैं। नेक्स्ट आपका प्लांट बेस्ड प्रोडक्ट है, जिसमें आते हैं ग्वानेफेनेसिन, टोलुबाल्सम और वासाका, ठीक है। दे आर द प्लांट प्रोडक्ट्स एंड दे इंक्रीज द ब्रोंकियल सिक्रेशन एंड म्यूकोसिलरी फंक्शंस। ये आपके जो म्यूकोसिलरी फंक्शंस हैं उनको भी इन्हेंस करते हैं, ताकि आपका जो सिलरी है वो प्रॉपर मूव करके आपके एक्सपेक्टोरेंट की तरह का, मतलब आपके जो एक्सपेल कर सके आपके कफ को, ठीक है। नेक्स्ट बात करें हम अमोनियम साल्ट की। सो दे आर नॉइजेटिंग इफेक्ट्स, मीन्स रिफ्लेक्सिंग इंक्रीज द रेस्पिरेटरी एक्शन। तो इनमें नॉइजेटिंग इफेक्ट होता है, ये मतलब आपके वोमिटिंग जैसा फील होगा, तो कफ आपके बाहर आएगा। जब भी कफ आपके जमा होकर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, तो रिफ्लेक्स एक्शन के थ्रू वो कफ बाहर आने में हेल्प करता है। तो बात करें हम आज की डेट पे, जनरली यूज्ड अलॉन्ग विद द एंटीटसिव एंड एंटी हिस्टामिनिक ड्रग। तो इनका यूज़ है बेसिकली सिंगली हम करते नहीं हैं, इनका यूज़ हम एंटी हिस्टामिनिक के साथ में, जैसे कि लियोसिट्राजिन हो, या फिर आपके एंटीटसिव के ड्रग के साथ में, जैसे कि नास्कोपिन हो या कोडिन हो, उनके साथ में हम लोग करते हैं, ठीक है।
आज की डेट में बात करें तो अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट, गुआनिफेनेसिन आर द फ्रिक्वेंटली यूज। यही 3 मेन जो आपके ड्रग हैं हम मार्केट में यूज़ करते हैं, बाकी जो ड्रग हैं वो उतना यूज़ नहीं करते हैं। अब सेकेंड है आपका म्यूकोलाइटिक ड्रग, मीन्स म्यूकस के अपोजिट वर्क करने वाले, ठीक है। उनमें आते हैं ब्रोमोहेक्सिन, एम्ब्रोक्सोल, एस्टाइलसिस्टीन, कार्बोक्सीसिस्टीन, ठीक है। और ये मेन आपके 4 ड्रग हैं। सो फर्स्ट है आपका ब्रोमोहेक्सिन। तो ब्रोमोहेक्सिन भी एक तरीके से आपका जो वसाका प्लांट है, ठीक है, उस प्लांट से जो आपके विसिन डिराइव्ड एल्कलॉइड हैं उनसे ही बना होता है। सो इट इज़ ए विसिन एल्कलॉइड डिराइव्ड ऑब्टेन्ड फ्रॉम द एडाथोडा वसाका, एक्ट एज ए म्यूकोकाइनेटिक एंड म्यूकोलाइटिक ड्रग। ये म्यूकोकाइनेटिक और म्यूकोलाइटिक ड्रग दोनों की तरह काम करता है, मीन्स इट केबल टू इंड्यूसिंग द थीन copious bronchial secretion and depolymerizes the mucopolysaccharides directly through the lysosomal enzymes। तो बेसिकली ये आपके ब्रोंकल सिक्रेशन को इन्हीनेंस करता है, उसके साथ साथ ये आपके जो म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स हैं उनको डीपोलिमराइज करता है, ठीक है। किसकी वजह से? बाय द आपके जो लाइसोसोमल एंजाइम्स हैं उनकी हेल्प से ये आपके म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स को डिस्ट्रॉय करते हैं, ठीक। इसलिए आपके म्यूकोलाइटिक ड्रग के रूप में यूज़ होता है। बात करें साइड इफ़ेक्ट्स की, जो ये आपका राइनोरिया, लेक्रीमेशन, नोजिया, गैस्ट्रिक इरिटेशन, हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस शो कर सकता है। तो ब्रोमोहेक्सिन का लॉन्ग टर्म यूज़ करने से या कई लोगों को एनोरिया हो सकता है, नाक बह सकता है, आंसू आ सकता है, ठीक है, नोजिया, गैस्ट्रिक इरिटेशन, गैस्ट्रिक पेन, ठीक है, या एलर्जी रिएक्शन भी हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट ड्रग है आपका एम्ब्रोक्सोल। एम्ब्रोक्सोल भी आपके ब्रोमोहेक्सिन ड्रग ही है। इट इज़ ए ब्रोमोहेक्सिन मेटाबोलाइट्स। तो ये ब्रोमोहेक्सिन का ही मेटाबोलाइट्स है। इसका एक्शन ऑलमोस्ट सिमिलर होता है ब्रोमोहेक्सिन की तरह है, मीन्स ये भी आपके म्यूकोकाइनेटिक भी हैं, मीन्स आपके म्यूकस सिक्रेशन को इन्हेंस करेंगे, प्लस म्यूकोलाइटिक भी हैं, मीन्स आपके जो म्यूकस हैं, जो म्यूकोपॉलीसेक्राइड्स हैं उनको ये डिस्ट्रॉय करेंगे, ठीक। नेक्स्ट है आपका एस्टाइलसिस्टीन, ठीक है। इट ओपन्स द डाइसल्फाइड बॉन्ड इन द म्यूको प्रोटीन्स प्रेजेंट इन द सेप्टम एंड डिक्रीज द विसिटी और विसोसिटी ऑफ द म्यूकस। तो बेसिकली ये आपके जो म्यूको प्रोटीन्स हैं उनके बीच में जो डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हैं जिनसे उनकी विसोसिटी बढ़ती है उसको डिस्ट्रॉय करता है और उसका जो थिकनेस है वो कम करता है, ठीक है, आपके एस्टाइलसिस्टीन। एंड इट इज़ यूज्ड बाय ओरली एंड इनहेलेशन। इसका यूज़ हम ओरली भी कर सकते हैं और इनहेलेशन के रूप में भी कर सकते हैं। 10 to 20% जो हम इसका यूज़ कर सकते हैं इनहेलेशन के रूप में। फिर नेक्स्ट है आपका कार्बोसिस्टीन। जो कार्बोसिस्टीन है वो एस्टाइलसिस्टीन डेरिवेटिव है। इट लिक्विफाइज द विस्किड सेप्टम सिमिलर एज द एस्टाइलसिस्टीन एंड एडमिनिस्टर्ड ओरली 750 mg TDS, ठीक है। तो इसको हम 250 से 750 mg तक ड्रग हम यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ सिमिलर होता है आपके एस्टाइलसिस्टीन जैसा ही। ये भी आपके म्यूकस पॉलीसेक्राइड जो हैं म्यूको प्रोटीन्स हैं को उनको लिक्विफाई करता है, ठीक है। समटाइम्स बेनिफिशियल इफेक्ट ऑन द ब्रोंकाइटिस। इसका यूज़ जो है कार्बोसिस्टीन का ब्रोंकाइटिस भी हम यूज़ कर सकते हैं। इसका यूज़ कहाँ पे नहीं करना है? दीज आर द कॉन्ट्राइंडिकेटेड इन द पेप्टिक अल्सर ड्यू टू द गैस्ट्रिक म्यूकस ब्रेकडाउन, क्योंकि आपके गैस्ट्रिक एरिया के जो म्यूकस मेम्ब्रेन है उसको भी ये डिस्ट्रॉय कर जाते हैं, तो उसलिए वहाँ पे भी अल्सर के चांस बढ़ जाते हैं, क्योंकि गैस्ट्रिक पे म्यूकस होना ज़रूरी है ताकि अल्सर ना हो। तो उसके केस में भी हम इसका यूज़ नहीं करते हैं। बात करें इसके यूजेस की, तो इसका यूज़ जो है हम ट्रेकियोस्टोमी, अस्थमेटिक ब्रोंकाइटिस, सिस्टिक फाइब्रोसिस में हम इनका यूज़ कर सकते हैं। सो दीज आर द बेसिक्स अबाउट द एक्सपेक्टोरेंट एंड इन माई अपकमिंग क्लास आई विल डिस्कस अबाउट द एंटीटसिव ड्रग। एंटीटसिव ड्रग ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एक्सपेक्टोरेंट से। बेसिकली ड्रग का नाम याद रखिए, क्या उनकी बेसिक मोड ऑफ एक्शन है वो याद रखिए, बस इतना ही काफ़ी होता है इन टॉपिक से। सो इफ यू लाइक माई वीडियोस प्लीज प्रेस द लाइक बटन, शेयर विथ योर फ्रेंड एंड एनी फीडबैक please comment on the comment section that motivates me for the coming videos. In last, thank you, keep watching.